ना बस का तू रे आए गलो रसा कढ़ा गया ना गलो रसा कढ़ा के खिला ना खड़े कावड़ चंगी नहीं अरे इतनी कावड़ चंगी नहीं ओए ना इतनी कावड़ चंगी नहीं समझाई को तू समझा इतनी कावड़ न करे देख जुबान कड़ी बता इतना सागदा बड़े गर्मी की वजह को देख कि और त्या ओए आजा मोती मोची मोची कौन हाँ वे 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 अरे अब तू अरे आजा ना ना बस तेको छां ते बना बस का तू अरे आए गलो रसा कढ़ा गया ना गलो रसा कढ़ा के खिला ना खड़े चीकदा क्यों पाए ओए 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 ना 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 इतनी कावड़ चंगी नहीं अरे इतनी कावड़ चंगी नहीं ओए ना इतनी कावड़ चंगी नहीं समझाई को तू समझा इतनी कावड़ न करे देख जुबान कड़ी बता इतना सागदा बड़े गर्मी की वजह को ओए होए भी बस चेक करो सारे निक्के मन्ने छोटे छोटे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी क्या हाल है जी ठीक हो खैर करिए सेहत पे ठीक है मैं सफदर तो सब मेरा यूट्यूब चैनल सफदर अली विवाद मेरी पे वहीं साइड चेक करो निक्के निक्के डॉग दे बच्चे चाह थे छोटे छोटे डू चाह से किधर पे बैठे हुए एक को देखो बैठे परा साइड ते एक बद्धा पे थे को परा ने बैठे हुए साइड ते ओ देखो वो बड़े शांत है बड़ा मजे ना बैठे यार चीखदा है बैठे पता नहीं क्या है टाउन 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 लाई बड़े सवेर दा क्या है क्या तक मसला जिसा मेरे को तेरा मसला दूर करा है मेरे को लगता है ना को छां ते आगे वक्ती बदलना आज थोड़ा डेढ़ से गया तो छां ते बदलना वन के तू तले ठंडी छां है उता पानी लगा पे खा ले तले ओए ओए इतनी कावड़ के करो अल्लाह दा बंदा तू तो मेरे कसम काना ला ली तई रिवर वो का बनाना उता खा लाए उता ठंडी ठंडी हवा चलती रहती है तो ठंडी ठंडी मतलब है खा ले पानी कर लाए से ना वो ठाड़ ले उता मेरे सुकून ते बैठे ने इधर दे पे हुन ए इतना ये आदमी को खोल के बद हूँ जगह पे अगे वक्ती बाद छोड़ना आज लेट सी गया तो इन्हें हूँ खुले ना जल्दी जल्दी खोल के बने छां ते जिन्हें सारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी मारो सारे चैनल को सब्सक्राइब आई वीडियो जी ना कोई खास मददगार सी बना ली यार इन्हें बना पिया ये छुट गए गल कटवा गए तो जो कुत्ते तो दसना पिया मैं ना ये नस्ली का मेरे को पता ये राखी वाले बात राखी वाले मतलब ये कुत्ती जी ना वो काठ आई तो कोई सामा उनके बच्चे नन्हे नन्हे डॉग दे बच्चे वाह भाई वाह छोटे छोटे डॉग चाह से ये देखो चेक करो ये बड़ा चला के एक बद्धी पास ओ वाली भी छुट्टा रहा वो वाल नहीं मैं कि नहीं भी मतलब आप ना सलाह कर गिनते अगे गड़ बड़ सींदी लड़दियाँ हूँ कोई आप ठह गया इन्हें खुले ना रस्सी साइड तो चाह के तू देख देखी और त्या ओए आजा ओए आजा अच्छा ये को खाड़ मैं तू पिछू आ चल मैं खुला सैम उनी आ गए ये आखना लूँ बिरा स्नैन द सैम इन्हें गुना यार खोलूँ बादों छां ते ठीक है मतलब बदू च गर्मी को टोंकता पे जरा बद्दा खड़े ना ये बहुत टोंकता खड़े वो साइड तो खुला बदे वो अपने आज़ाद बदे दे पे ना कोई डर दे ना बोरे बतरा बदे फिरदा टुरदा ये चीक दिया तो मैं कोई छोड़ो तो मैं कि छां ते बात दूँ अज लेट सी गए थे जल्दी जल्दी बात करूँ चलो यार तुसा ही काम करो तुसा ही को ना खोलो एक कुत्ते को तू नाप चा एक को स्नैन नपे चा निके निके डॉग ठीक है हेन तोड़े ना तेरा तेरा केड़ा है हाथ ला तू केड़ा गिन हैं मैं गिना मेरा तो बद्दा ये बैठे जरा ये मेरे ये बद्दा पे ये यार मेरे ना इस गाल चंगी नहीं बात तुम कौन चीज़ मेरी ये करे नहीं अच्छा नाप जो खोल एक रस्सी ना खोल यार खोल ही सही ना किला ना पाटी किला टूट गया जल्दी खोल के लो उन्हें बना थोड़ा जम करके थोड़ा ये जम करके बना ना लात नहीं मारनी अल्लाह दे बंदे हो ये निक्के निक्के डॉग है वो त्या के ने और खेंदा पे छां ठड्डी दे जिथा ना शतुता ही था है ना कल पानी लाया थे उठा जिने बने ना ये भी बता टोंकदा पी आई ये भी हुन ये शरीफ बने पर आप सुबह कर गई थी ते बांधे ना उसी वन के ने कुछ आ ना ये रस्सी की देगी वो मतलब रस्सी चावा छोटी रस्सी की रस्सी चावी से सैम ये ले कट्टी थोड़ी बस चाह या तू अपना निक्के निक्के डॉग छोटे छोटे दे साक दे पता इतनी मतलब मैंने गर्मी ले खड़ी बद्धे पहनना ते साक दे खड़े मैंने कोई जल्दी छां ते इन जगह दे मैं चीने दे देखो इधर दे पे काल पानी लाए थे नाल सब्जी भी थी वंदी साइड ते खा लिए पर दे पे फिगर ये दिखलाओ पर होते ए दे पे इन साइड ते खा ली थी जगह ठाडल ते ए देखो इन साइड ते इथां देखो ये रस्से पानी दे एक ये बने था इथां इन साइड ते एक बने था उथां बेरी दे मोंड कोल इधर दे पे सुकून दे पारन इतना ना मतलब चीक दे चुकते नहीं इतों तो पे पटेंदा ही मेरे को मतलब है इतना ना गर्मी को लो हवा से गर्मी है हवा को नहीं तो सेक लगता इतना करता है ये बेजबान वाले जानवर नहीं वाले ये इतने के बाद छोड़े ना
ते हुणे साकदा बैठे पानी दे पई साइड तो पानी दा इंतजाम कीता है पूरा इने दा। अरे वो पानी वाली पई गड़वी बिया इथे इने कोई बणी मुंगरी जी बणी ओई कुट खेसा ओ कुट खस के अलग अलग नेसना वाले ए छुट्टा सिंदा बस मक बनी पियारा सी थई ए वदरा दे इधर ही टोंक दे इने बस पानी यानी बस टेना ते ए जे बने जी छां ते वाले शामी ना 5-6 बजे ठाड़ल सी सी वाले को गन वसा उथई बात छोड़े था क्यों घरां दे माल दे वच बने से हेला करंदा खाया उथई ते इने ना कोई रखेंदे से ना सडे सोने दुआ दा कोई ना सोचंदा वदा ना क्या रखा मैं तो एक दिन आ रखना मोती दूजे ना क्या रख देवा कमेंट दसो तो क्या रखना चाहिए। वेलकम बैक व्लॉग्स मैं आ गया हूँ सुता पे मंजी तो मैं से देता है 4 पाई पे खाना वगैरह कैसे बनी ये पंखा चलता पे चेक करो ये पंखा को देखो पुट्ठा फिरदा खड़े देखो तो कोई में लगता पे पुट्ठा फिरदा पे ये ना तो चलता ही खड़े तो कैमरे च लग रहा पे पुट्ठा फिरदा पे मैं चलता सीधा खड़ा आवाज निकल गई शोर तो थोड़ी देना पे ये चलता है पंखा तो मेरा दिखाई वीडियो का एंड छोटी वीडियो थी तो कई बार सारी वजह वीडियो आने 13 मिनट या 14 मिनट या 15 मिनट तक आएंगे 5 मिनट की आएंगे 3 मिनट की वीडियो आएंगे तुसा महसूस ना किया तक इंशाल्लाह जल्द अच्छे लोग आते हैं तो इतने निकल से नीचे मतलब लोग अच्छा लगे अच्छा लगे सारे चलो सब्सक्राइब करना वीडियो बना अल्लाह हाफिज़।